कभी कभी मुझे लगता है कि मुझे चकाचौंध भरी जिंदगी नहीं चाहिए। मुझे एक सिंपल लाइफ चाहिए। बारिश, बादल, एक छोटा सा घर, कभी समंदर तो कभी पहाड़, बहुत सारी तस्वीरें, नए रास्ते, नए शहर, नए लम्हे। एक सफ़र जो मेरे ख्वाबों से जुड़ा हो, जिसकी ना कोई टाइमलाइन हो, ना कोई मंजिल हो। कुदरत के संग बह जाना चाहता हूँ मैं, इन हवाओं का हो जाना चाहता हूँ मैं। पैसे और वक्त की रेस से थोड़ा अलग, मैं एक अलग रास्ते पे चलना चाहता हूँ, जो सकरा है, जिस पे घास जमी हुई है, जो नहीं पता कि कहाँ जाता है, पर मैं बेफिक्र होना चाहता हूँ। इन पुराने रास्तों से अलग, आज़ाद होना चाहता हूँ।